wet का opposite word क्या होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं wet का opposite word होता है dry क्योंकि wet का मतलब होता है गीला और dry का मतलब होता है सूखा तो जैसे कि आप यह कह सकते है the ground became wet यानिकि जो ground है वो गीला हो गया तो इसका उलटाप कहेंगे, ground जो है, वो सूखा हो गया है, सूख गया, तो आप कहेंगे, the ground became dry, the ground became dry, यह फिर आप कहे सकते हैं, the towel was wet, यानि कि جो तोलिया है, वो गीला था, तो इसका उलटाप कहेंगे, the towel was dry, the towel was dry, अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें